નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો મારી યુટ્યુબ ચેનલ સંજય પટેલ સાતમો જેનું નામ છે ખાના ખજાના આ પાઠના તેના જવાબ વિશે શીખવાના છીએ કે જે પાઠ ભાગ બે ની અંદર આપણને આપવામાં આવેલો છે વિદ્યાર્થી મિત્રો જો તમે મારી ચેનલમાં નવા હોય

ધોરણ પસંદ કરશો તો તમને વિષય બતાવશે વિષય પસંદ કરશો એટલે તમને પાઠના નામ બતાવશે જેમાં તમે વિડીયો ઉપર ક્લિક કરશો તો વિડીયો જોવા મળશે અને પીડીએફ ઉપર ક્લિક કરશો તો તમને પીડીએફ જોવા મળશે તો આશા રાખું છું અમારી એપ્લિકેશન આપ સૌને ગમશે જરૂર ડાઉનલોડ કરજો જે એકદમ ફ્રી છે કોઈ પણ પ્રકારના ચાર્જ વગર તમે વિડીયો અને પીડીએફ પણ જોઈ શકશો તો જરૂરથી ડાઉનલોડ કરજો તો ચાલો મિત્રો હવે આપણે શરૂ કરીએ પાઠ સાતમો ખાના खजाना पाठ सात खाना खजाना इस इकाई में रसोई के साधन के बारे में जानेंगे एवं अनाज फल और सब्जियों का ज्ञान भी प्राप्त कर सकेंगे जिसमें पहला प्रश्न है चित्र का अवलोकन कर सही विकल्प चुनकर बॉक्स में सही का निशान कीजिए तो यहाँ पर हमें एक रसोई घर का चित्र है वह दिया गया है रसोई घर पर अच्छी तरह से रसोई घर को सजाया गया है अपनी सारी चीजें अपनी जगह पर रखी गई है जिसमें एक महिला खाना रोटी बना रही है एक बच्चा खाना खा रहा है और एक दादी है वह पुस्तक पढ़ रही है इस प्रकार चित्र में हमें कहीं सारी चीजें दिखाई दे रही है चलिए अब हम प्रश्न के उत्तर देते हैं पहला प्रश्न फल और सब्जिया किसमें रखी है तो फल और सब्जियां टोकरी में रखी है दूसरा प्रश्न रसोई घर में लड़का क्या कर रहा है तो लड़का खा रहा है तीसरा प्रश्न रसोई घर में कौनसी वस्तु दिखाई नहीं देती है तो सरसी हमें रसोई घर में दिखाई नहीं देती चौथा प्रश्न दादी माँ क्या कर रही है तो दादी माँ पुस्तक पढ़ रही है पांचवा चूल्हे पर कौन सा बर्तन है तो चूल्हे पर प्रेशर कुकर रखा हुआ है छठा प्रश्न चश्मा किसने पहन रखा है तो चश्मा दादी माँ ने पहन रखा है इस प्रकार हम प्रश्न के उत्तर लिख देंगे चलिए अब रसोई घर की वस्तुओं के चित्र पहचान कर उनके नाम लिखिए तो जिसमें पहला है कढ़ाई दूसरा चाकू तीसरा तस्तरी चौथा बेलन पांचवा केतली छठा कटोरा सातवा चम्मच और आठवा चित्र है गिलास का उसके बाद प्रश्न तीन सब्जियों के चित्र पहचान कर उनके नाम लिखिए जिसमें पहला है प्याज जिसका अर्थ है डूंगली फूल गोभी એટલે કે फ्लावर લસણ એટલે કે લસણ भिंडी એટલે भिંડો બેંગન એટલે રીંગણા आलू એટલે બટાટા મિર્ચ એટલે મરચા અને કારેલા એટલે કારેલા ત્યાર પછી આગળ હોલના નામ આપેલા છે જેમાં ચિત્ર કો ઓળખન કર ઉનકે નામ લખીએ પહેલો ચિત્ર હે अमरूद अमरूद यानी जांभळ केला એટલે કે કેળા तरबूज એટલે કે तरबूज अनार એટલે થશે દાડમ ત્યાર પછી सेब सेब એટલે સફરજન છઠ્ઠો છે kiwi એટલે kiwi જ થશે ત્યાર પછી grapes અને ananas આ प्रकारे ચિત્રોના નામ છે તે તમે જોઈ અને લખી શકશો ત્યાર પછી પ્રશ્ન 5 વિન શબ્દ પર ગોળ કીજીએ जिसमें पहले में है ककड़ी गाजर बंद गोभी और केला जिसमें केला है वह भिन्न होगा क्योंकि केला फल है बाकी सब शाक भाजी है इसलिए दूसरा है पपीता मूली आम और अनार इसमें मूली भिन्न होगा क्योंकि बाकी सब है वह फल है तीसरा कनेर धनिया गुलाब और चमेली इसमें धनिया है वह भिन्न होगा क्योंकि बाकी सब फूल के नाम है चौथा तरबूज करेला ककड़ी और तो इसमें शकरकंद है वह भिन्न होगा क्योंकि शकरकंद है वह जमीन के नीचे होता है बाकी सब जमीन के ऊपर होते हैं। अगला है पांचवा जिसमें मिर्च अदरक फूलगोभी और लहसुन उसमें तो फूल गोभी है वह भिन्न होगा क्योंकि बाकी सब मसाले है छठा आम केला गाजर और चीकू तो उसमें गाजर है वह अलग होगा क्योंकि बाकी सब फल है सातवा गेहूं चावल बाजरा और गेंदा तो जिसमें गेंदा है वह अलग होगा क्योंकि बाकी सब है वह धान्य है आठवा बेला मिर्च गुलाब और चंपा तो उसमें मिर्च भिन्न होगा क्योंकि बाकी सब है वह फूल है गाय भैंस बकरी और भिंडी तो उसमें भिंडी भिन्न होगा क्योंकि बाकी सब है वह पशु है दसवा जामुन चना मक्का और उड़द तो उसमें जामुन है वह अलग होगा क्योंकि बाकी सब है वह कठोल है प्रश्न छ वचन परिवर्तन करके वाक्य प्रयोग कीजिए जिसमें पहला पुस्तक मेरे पास एक पुस्तक है और पुस्तकें तो तुम्हारे पास चार पुस्तकें है।, तो है और बहुवचन होगा कमरे तो वे तीन कमरे खाली है तीसरा है पंखा तो एक पंखा चल रहा है और पंखे तो मनोज ने तीन पंखे खरीदे चौथा कुत्ता तो वहां कुत्ता खड़ा है और कुत्ते तो वहां कुत्ते खड़े है पांचवा मटका तो मटका मेज पर रखा हुआ था और मटके तो मटकों में पानी भरा हुआ था इस प्रकार हम एक वचन का बहुवचन करके वाक्य लिख देंगे तो उसके बाद प्रश्न सात दोनों चित्रों को ध्यान से देखकर दोनों के अंतर ढूंढकर बताइए जिसमें पहला चित्र चित्र एक में जोकर के पेंट पर लाल रंग का पॉकेट है और चित्र दो के जोकर में पेंट पर हरा पॉकेट है यहां पर देखिए हमें देखने को मिल रहा है दोनों में यह अलग है दूसरा चित्र एक के जोकर के जूते हरे रंग के हैं चित्र दो के जोकर के जूते लाल रंग के हैं तो यहां पर आप दोनों के जूते देख सकते हैं तीसरा जोकर एक की टोपी लाल रंग की है जोकर दोपी टोकी हरे रंग की है तो यहाँ पर आप यह भी देख सकते हैं। इनके अलावा यहाँ पर हमें देख रहा है चित्र एक के चित्र दो के जो जोकर है उसके टी शर्ट पर जो एक गोल है वह हरे रंग का है चित्र एक में वह लाल रंग का है दोनों की साइकिल है उसके भी हम तफावत देख सकते हैं तो इस प्रकार दोनों चित्रों में काफी सारे अंतर हमें देखने को मिल रहे हैं અને તેના જવાબો મેળવવા મારી ચેનલ જરૂરથી સબ્સ્ક્રાઇબ કરો તેમજ પીડીએફ જોવા માટે પ્લે સ્ટોરમાંથી અમારી એપ્લિકેશન વિશ્વગુરુ એસટી બાર ગુજરાતી ડાઉનલોડ કરી તમારા મોબાઈલમાં ઇન્સ્ટોલ કરો જેમાં આપને ધોરણ પાંચ તમામ સ્વધે સોલ્યુશન સોલ્યુશનના મળી રહેશે જે એકદમ ફ્રી છે કોઈ પણ પ્રકારના ચાર્જ વગર તમે વિડીયો અને પીડીએફઓ પણ જોઈ શકશો તો આશા રાખો છો અમારી એપ્લિકેશન આપને ગમશે જરૂર ડાઉનલોડ કરજો અને તમારા મિત્રો સાથે પણ શેર કરજો ફરી મળીશું આપણે નવા વિડીયો સાથે ત્યાં સુધી આવજો